हेलो गाइस देखो कितने सारे खूबसूरत खिलौना है गाइस। पहला देखो ये कार, शानदार एक कार है गाइस, वेरी अट्रैक्टिव कार। ये देखो गाइस ये कार्गो ट्रक, शानदार एक कार्गो ट्रक, वेरी अट्रैक्टिव। और देखो एक ब्लू कलर की लग्जरियस कार, शानदार इस कार को देखो गाइस, वेरी अट्रैक्टिव। और देखो गाइस एक एम्बुलेंस, शानदार एक एम्बुलेंस कार टॉयस, वेरी अट्रैक्टिव वाइट कलर। वाओ गाइस देखो ये एक जीप कार, शानदार एक जीप कार। चलिए इसका हम चला कर देखते हैं। ये पुल बैक कार। वाह। और देखो गाइस एक एम्बुलेंस, शानदार एक एम्बुलेंस कार टॉयस, वेरी अट्रैक्टिव वाइट कलर। वाओ गाइस देखो ये एक जीप कार, शानदार एक जीप कार। चलिए इसका हम चला कर देखते हैं। ये पुल बैक कार। वाह। ये देखो गाइस ये एक ट्रांसफॉर्मर रेसिंग कार, शानदार गाइस, वेरी अट्रैक्टिव ऑरेंज कलर। ये देखो गाइस ये एक स्कूल बस, वेरी अट्रैक्टिव येलो कलर स्कूल बस, वेरी नाइस डिजाइन। ये देखो गाइस ये एक ट्रेन इंजन, शानदार एक ब्यूटीफुल ट्रेन इंजन गाइस, वेरी अट्रैक्टिव। ये देखो गाइस ये एक येलो कलर टाटा सुमो कार, नाइस कार गाइस, वेरी। ये देखो गाइस एक ट्रैक्टर, शानदार एक ट्रैक्टर, नाइस ट्रैक्टर टॉयस। ये देखो गाइस ये एक बुलडोजर कार, शानदार एक बुलडोजर कार है गाइस, वेरी अट्रैक्टिव टॉय। ये देखो गाइस ये एक टेलर, शानदार इस टेलर के पीछे देखो गाइस वुडन फाइल लोड किया हुआ है, वेरी अट्रैक्टिव लग रहा है इसको। वाओ गाइस देखो ये एक बड़ा सा ब्लू कलर का कार, शानदार इस कार को देखो गाइस, वेरी अट्रैक्टिव। वाओ गाइस देखो ये प्यारा सा बस, शानदार है गाइस, बहुत ही शानदार, नाइस बस। ये देखो गाइस एक फायर रेस्क्यू कार, शानदार देखो गाइस, वेरी अट्रैक्टिव डिजाइन, नाइस फायर रेस्क्यू कार। वाओ गाइस देखो ये एक सुपर बाइक, शानदार एक सुपर स्पोर्ट्स बाइक, वेरी अट्रैक्टिव कलर एंड डिजाइन। ये देखो गाइस एक सीमेंट मिक्सिंग कार, वेरी अट्रैक्टिव सीमेंट मिक्सिंग कार, नाइस सीमेंट मिक्सिंग कार। ये देखो गाइस एक जीप कार, शानदार एक जीप कार। और इसका शीशा देखो ब्लैक कलर का ये शीशा है, वेरी अट्रैक्टिव। ये देखो गाइस ये बुलडोजर टॉयस, शानदार देखो गाइस, वेरी अट्रैक्टिव बुलडोजर टॉयस। ये देखो गाइस एक छोटा सा बाइक, वाओ। ये देखो गाइस एक बिग व्हील मॉन्स्टर कार, वेरी अट्रैक्टिव। गाइस वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।